हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो। आज मैं आपको लेके आया हूँ एक ऐसी जगह जिसे कहा जाता है भूतों वाला किला, जो स्थित है अपने राजस्थान के अलवर ज़िले के अंदर। जी हाँ, जिसका नाम है बानगढ़ किला। आज हम देखने वाले हैं इस बानगढ़ किले को अंदर से। क्यों इसे भूतों वाला किला कहा जाता है, क्या सचमुच यहाँ भूत रहते हैं या नहीं रहते, और इसके पीछे ऐसा क्या कारण है जिसे इसको भूतों वाला किला कहा जाता है। आज हम इसको पूरे अंदर से देखने वाले हैं, इसका पूरा रिव्यू करने वाले हैं। तो आप लोग मेरे साथ चलिए और अपन देखते हैं। और इधर ये देखो, यहाँ लगा रखा है मानचित्र। ये बानगढ़ किले का मानचित्र, आसपास के गांव जो हैं वो इसमें दे रखे हैं। और आगे हम चलते हैं और देखते हैं। यहाँ काफ़ी लोग घूमने के लिए आते हैं, ये एक विजिटिंग जगह है। आप देख सकते हो खूब लोग यहाँ आ रहे हैं, खूब लोग यहाँ से जा भी रहे हैं। और मैं आपको बता दूं, अगर आप भी कभी यहाँ घूमना चाहें, आप यहाँ जाते हैं तो ध्यान रहे, यहाँ शाम 6 बजे बाद अंदर एंट्री नहीं होती है। अगर कोई अंदर रहता भी है तो उसको भी बाहर आना पड़ता है, अंदर किसी को नहीं रहने दिया जाता है। और आप देख पा रहे हो, ये जो खंडर सी जगह आपको दिख रही है, ये खंडर जगह नहीं, कभी यहाँ बहुत ही अच्छा सुंदर बाजार लगता था। अब आप देख पा रहे हो, यह जगह बिल्कुल खंडर पड़ी है। देखो इधर भी काफ़ी जगह है, इधर अपन आगे चल के देखते हैं। काफ़ी दूर में ये बाज़ार लगता था। और यहाँ के स्थानीय लोगों का यह मानना है कि अगर शाम 6 बजे बाद कोई अंदर गया है तो वह आज तक ज़िंदा नहीं लौटा। आप देख पा रहे हो, काफ़ी दूर में ये बाज़ार है। और भी अपन आगे चल के देखते हैं क्या क्या यहाँ है। और ये जो जगह है, ये अपने आप में एक रहस्यमय जगह है। और इसके बारे में बताया जाता है कि यहाँ एक बहुत ही सुंदर राजकुमारी थी, और एक बार एक तांत्रिक की नज़र उस पर पड़ गई, और तांत्रिक ने उस राजकुमारी को पाना चाहा था। और कहते हैं कि एक बार राजकुमारी अपनी सहेलियों के साथ बाज़ार में गई थी और एक इत्र की दुकान पर इत्र खरीद रही थी। तब तांत्रिक ने उस इत्र पर अपना काला जादू कर दिया। और यह बात जब राजकुमारी को पता लगा तो राजकुमारी ने उस इत्र की बोतल को एक पत्थर पे दे मारा, और वह इत्र पूरा उस पत्थर पे बिखर गया। और बिखरने के बाद में वह पत्थर उस तांत्रिक की ओर चलने लगा। जब तांत्रिक को पता लगा कि यह पत्थर उसकी जान ले लेगा, तो उसने मरने से पहले श्राप दिया कि ये बानगढ़ जो किला है, यहाँ रहने वाले सभी लोग मारे जाएंगे। और फिर एक रात में ही पूरा बानगढ़ किला तहस महस हो गया, सभी लोग मारे गए, यहाँ तक कि राजकुमारी भी मारी गई। और तब से लेकर आज तक शाम 6 से सूर्य उदय होने तक यहाँ कोई नहीं रुकता। और यहाँ के स्थानीय लोगों का यह भी मानना है कि शाम 6 बजे बाद यहाँ अंदर से डरावनी आवाज़ें और चूड़ियों की आवाज़ें सुनाई देती है। और हम आगे अंदर चलते हैं और देखते हैं अंदर से बानगढ़ किले को, कहाँ रहती थी राजकुमारी, और वो जगह पे अपन देखेंगे आगे। आप देख सकते हो, चलो हमारे साथ चलते हैं आगे कंटिन्यू। ये जो इधर दिख रहे हैं हमारे मित्र लोग हैं, इनको डरावनी आवाज़ निकालनी आती है। देखो काफ़ी लोग आ रहे हैं। कहते हैं कि ये जो बाहर से जितना ये जो बानगढ़ किला ऊंचाई में था ना, उतना ही गहराई में भी था। मतलब काफ़ी मंजिल गहराई में भी थी और काफ़ी मंजिल ऊंचाई में भी थी। अपन देखते हैं, अभी बहुत आगे, और भी बहुत आगे है ये जगह। तो अपन आगे आगे चलते हैं और देखते हैं। ये देखो इधर बंदर बैठा है। ये बंदर यहाँ शायद शाम 6 बजे बाद में ये भी नहीं रहते हैं, ये भी यहाँ से शायद निकल जाते होंगे। काफ़ी बंदर यहाँ बैठे हैं इधर। काफ़ी लोग यहाँ देखने के लिए आ रहे हैं। ये देखो कितने बंदर इधर बैठे हैं। इनको पता नहीं तांत्रिक का डर लगता है नहीं लगता है। काफ़ी बंदर हैं इधर, देखो कितने बंदर बैठे हैं। और अपन देखते हैं, देखो ये आ चुका है, इसमें आगे एक मेन गेट और आया है।
जो आप देख पा रहे हो। अभी अपन चलेंगे इस मेन गेट के अंदर और अंदर से भी देखते हैं यहाँ क्या क्या है। और आप लोग देख सकते हो, और कभी आप लोग यहाँ घूमने के लिए आ सकते हो, इस जगह को विजिट कर सकते हो और करनी भी चाहिए। कभी जाओ तो बिल्कुल, इधर गए हुए हो तो बिल्कुल इस जगह को विजिट ज़रूर करना। ये देखो, ये आ गया मेन गेट और अभी अपन अंदर एंट्री ले ली हमने। और अभी आपको मैं अंदर का रिव्यू दिखाता हूँ। देखो इधर, ये आपको दिख पा रहा है, एक मंदिर सा दिख रहा है इधर। और इधर देखो काफ़ी लोग हैं इसमें, देखो काफ़ी लोग यहाँ घूमने के लिए आए हुए हैं। और अभी लगभग 5 बज चुके हैं और हमें भी इसको पूरा अंदर से देखना है। देखने के बाद में ही हम भी यहाँ से बाहर 6 बजे से पहले निकलने की कोशिश करेंगे। और देखो इधर एक मंदिर है, तो अपन इस मंदिर को आगे चल के देखते हैं अंदर से। देखो काफ़ी लोग मंदिर के अंदर हैं, तो अपन देखते हैं किस चीज़ का मंदिर है, कौन से भगवान यहाँ है। ये देखो इधर, ये जो सामने आपको दिख रहा है ये है मंदिर। और ये आप देख सकते हो। और यहाँ अभी कोई भी प्रतिमा ऐसी लगी हुई नहीं दिख रही अपने को। अभी अपन इसका बाहर से ही नज़ारा देख पा रहे हैं। इधर वो मेन गेट जो हमने देखा था वो है, और इधर ये आपका मंदिर है। इसको अपन थोड़ा पास से देखने की कोशिश करते हैं। इधर लोग बैठे हैं आराम से। आप देख सकते हो चारों तरफ का मैंने आपको रिव्यू दिखाया है। ये देखो मंदिर को हम पास से देख पा रहे हैं। कितनी अच्छी और सुंदर डिज़ाइन उस टाइम की है। तब कोई भी ऐसी टेक्निकल चीज़ नहीं हुआ करती थी। तब के मिस्त्री भी बहुत अच्छे हुआ करते थे, जिनकी आप डिज़ाइन देख सकते हो। बहुत ही सुंदर डिज़ाइन उन्होंने बनाई है। आजकल तो टेक्नोलॉजी चल चुकी है, तो हो सकता है ऐसी चीज़ पॉसिबल हो। अभी देखो अपन और आगे चलते हैं, जहाँ राजकुमारी रहती थी उस चीज़ को, उस जगह को अपन देखते हैं। कि देखो सामने दिख पा रही होगी शायद आपको, यही है वो भानगढ़ किला जहाँ राजकुमारी रहा करती थी। और अपन इसको और भी पास से चल के विजिट करते हैं। और इधर भी आपको दिख पा रहे होंगे, इधर भी मंदिर हैं, तो इधर भी अपन चलेंगे। पहले एक बार अपन इधर चल के देखते हैं। अभी बारिश का मौसम भी हो रखा है, लग रहा है कि बारिश आने की संभावना है, शायद बारिश आने वाली है। ये देखो आगे की ओर अपन आ चुके हैं। और भी ये देखो आगे गेट सा और आ रखा है। एक बंदर इधर ही बैठा है, दौड़ रहा है, इसको कुछ मिल गया खाने के लिए। ये देखो, खा ले खा ले, हेलो। ये देखो बड़ी ही सुंदर जगह है वैसे ये। और अभी अपन और आगे चल के देखते हैं। यहाँ पे अपने को एक गेट और मिला है, लोग यहाँ सेल्फी ले रहे हैं आराम से। और अभी अपन आगे चलते हैं और देखते हैं आगे का दृश्य। ये देखो इधर काफ़ी लोग, बिल्कुल पूरा पत्थर से बनाया हुआ है। ये बहुत ही मजबूत और बहुत ही अच्छा बनाया गया था ये देखो आप देख सकते हो। अभी अपन और आगे चलते हैं। चलो चलो। अच्छा, बारिश आ जाने तो कोई दिक्कत नहीं है। अभी अपन धीरे धीरे भानगढ़ किले की ओर आगे बढ़ रहे हैं। ऊपर जो इसकी हाइट है उस पर अपन चढ़ रहे हैं। और काफ़ी लोग देखो इधर आए हुए हैं। और भी अपन आगे पहुंच गए हैं। अभी अपन देखते हैं यहाँ अंदर से देखेंगे इसको।
बूढ़े जवान बच्चे सब लोग यहाँ मतलब घूमने के लिए आए हुए हैं। देखो आप, बहुत दूर दूर से यहाँ लोग आ रहे हैं। ये देखो बारिश का थोड़ा माहौल बन गया है, थोड़ी थोड़ी बारिश आने लगी है। ये देखो आपको मैं यहाँ इसके ऊपर से दिखाता हूँ टॉप व्यू जो है। फिर अभी भी और भी अपन हाइट पे चलेंगे। ये देखो आप, ये टॉप व्यू है बाणगढ़ किले का। इधर सामने से इधर से अपन आए थे। ये देखो लोग यहाँ सेल्फी ले रहे हैं आराम से। और ये आपको दिख रहा है बाणगढ़ किला हाइट में। अभी इसके ऊपर भी अपन चलेंगे आगे की तरफ है, और भी आगे अपन देखेंगे। ये देखो एक गेट और आया है यहाँ पर। अभी अपन इसको अंदर से देखते हैं एक बार यहीं। ये देखो आप और भी आगे देख सकते हो, खूब लोग हैं, मतलब काफ़ी लोग यहाँ आते हैं। और ये बहुत ही मतलब पुरानी घटना है, काफ़ी वर्षों पुरानी घटना है। ये देखो आप देख सकते हो, ये है बाणगढ़ किला। और चारों तरफ ये पहाड़ियाँ हैं, इधर पहाड़ियों के बीच में है ये। ये देखो अपन और आगे चलते हैं। अभी अपन अंदर आ चुके हैं और इधर अपन देखने की कोशिश करते हैं कि अंदर कितने क्या चीज़ें अपने को देखने के लिए मिलती है। ये देखो आप आराम से, ये आगे पिलर भी बहुत मजबूत बनाए गए हैं, पूरे पत्थर से इनकी चिनाई की गई है। और इधर ये सर कह रहे हैं कि देखो ये अंदर लग रहा है कि जैसे सीढ़ियाँ हो, जो मैं आपको कह रहा था ना कि जितना ये हाइट में है। देखो आप देख सकते हो, इधर सीढ़ियाँ से आपको भी दिख रही होगी शायद, थोड़ा अंदर की तरफ अंधेरा है। ये देखो सीढ़ियाँ दिख रही है आपको, ये देखो सीढ़ी आप देख पा रहे हो। तो मतलब जितना ये हाइट में है उतना ये गहराई में है। और ये है इसका टॉप व्यू। और आप देख पा रहे हो पूरा एक खंडर हो चुका है। बस यहाँ आपको ये खंडर जगह ही देखने के लिए मिलेगी, वैसे यहाँ स्पेशल वैसे कुछ नहीं देखने के लिए। बस ये जो रूम मकाने जो बनाई हुई, जो किला जो है ये पूरा खंडर पड़ा है, बस ये देखने के लिए मिलेगा। और यहाँ साइडों में चारों तरफ पहाड़ियाँ हैं। और बारिश के टाइम अगर आप यहाँ जाते हो तो आपको एक अलग ही मज़ा और आनंद आएगा। और हम भी आज बारिश के टाइम ही आए थे और पूरे दिन यहाँ खूब बारिश हो रखी है। देखो सब लोग आ रहे हैं। और ये एक इधर मंदिर है, सोमेश्वर मंदिर। ये देखो इधर एक मंदिर और भी है साइड में। और अभी हम निकल चुके हैं बाहर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो एक लाइक तो बनता है। और ऐसे ही वीडियो और देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। और नीचे जो घंटी का जो निशान दे रखा है उसको भी प्रेस कर दे, ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।